बहुत समय पहले की बात है। एक छोटे से गांव में बबलू नाम का एक मासूम, भोला भाला लड़का रहता था। बबलू को जंगल बहुत पसंद था। जब भी स्कूल की छुट्टी होती, वो अपना छोटा सा झोला लेकर जंगल की ओर निकल जाता। उसे पेड़ों से, फूलों से और जानवरों से बहुत लगाव था। एक दिन बबलू हमेशा की तरह जंगल में घूम रहा था। तभी उसने झाड़ियों के पीछे से किसी के रोने की धीमी सी आवाज सुनी। बबलू चौंका, लेकिन डरने के बजाय वह आवाज की तरफ बढ़ गया। झाड़ियों के पीछे उसे एक छोटा सा हिरण का बच्चा दिखा, कांपता हुआ, सहमा हुआ, और उसकी टांग में चोट लगी थी। बबलू धीरे धीरे उसके पास गया और बहुत नरमी से बोला, डर मत, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा। हिरण पहले तो और सिमट गया, पर बबलू की आंखों में उसे कोई खतरा नजर नहीं आया। बबलू ने अपनी पानी की बोतल से थोड़ा पानी निकाला और हिरण के मुंह के पास रखा। हिरण ने हौले से पानी पिया। फिर बबलू ने अपने झोले से रुमाल निकाला और हिरण की टांग की चोट को साफ किया। उसने चारों ओर देखा, कुछ बड़ी पत्तियां तोड़ी और अपनी समझ से पट्टी बांधी। अब हर दिन बबलू जंगल आता और उस हिरण के बच्चे को देखभाल करता। उसने उसका नाम रखा चिक्कू। कुछ ही हफ्तों में चिक्कू की टांग ठीक हो गई, लेकिन अब वह बबलू से इतना लगाव कर बैठा था कि जंगल के अंदर जाने के बजाय हर दिन बबलू का इंतजार करता। धीरे धीरे उनकी दोस्ती गहरी होती गई। बबलू उसके लिए फल लाता और चिक्कू कभी उसके साथ खेलता तो कभी उसके पीछे पीछे गांव तक चला आता। गांव के लोग भी अब चिक्कू को पहचानने लगे थे। लेकिन एक दिन कुछ शिकारी गांव के पास के जंगल में आ गए। उन्होंने जानवरों के लिए फंदे लगाए। बबलू को जब पता चला तो वो भागकर जंगल गया। उसे डर था कि कहीं चिक्कू फंस न गया हो, और उसका डर सही निकला। चिक्कू एक फंदे में बुरी तरह फंस गया था और दर्द से छटपटा रहा था। बिना सोचे समझे बबलू फंदे के पास पहुंचा और अपने छोटे से हाथों से उसे खोलने की कोशिश करने लगा। फंदा बहुत मजबूत था, पर बबलू ने हार नहीं मानी। उसके हाथ कट गए, कपड़े फट गए, लेकिन आखिरकार उसने चिक्कू को छुड़ा ही लिया। उस दिन के बाद गांव के लोगों ने शिकारियों को जंगल में घुसने नहीं दिया और उस जंगल को बबलू का जंगल कहा जाने लगा। चिक्कू अब बड़ा हो चुका था। वो बबलू के बुलाने पर जंगल से बाहर आता, लेकिन ज्यादातर समय वह अपने झुंड के साथ ही रहता। बबलू और चिक्कू की दोस्ती एक मिसाल बन गई कि सच्ची दोस्ती न तो भाषा मांगती है, न रूप, और न ही जात, बस दिल से निभाई जाती है।